हेलो एवरीवन। कुछ लोगों को दूध पीने से कफ बनने की प्रॉब्लम हो जाती है। आज इसी से रिलेटेड एक टिप बताती हूँ। फ्रिज में रखे हुए दूध के ऊपर से सबसे पहले हम मलाई सेपरेट करेंगे। मलाई सेपरेट करने के बाद हम दूध को सिर्फ गर्म नहीं करेंगे, अच्छे से बॉईल करेंगे। बॉइल्ड मिल्क को हल्का सा ठंडा करके पीने से जो कफ बनने की प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाती है। इफ़ दिस वीडियो इज़ हेल्पफुल फॉर यू, then please like, save, share and follow for more. Thank you.